साउंड इफेक्ट्स और बैकग्राउंड म्यूजिक के लिए रैंडम वेबसाइट्स को यूज करना बंद कर दो। कब कहां से स्ट्राइक आ जाए और आप चैनल से हाथ धो बैठोगे पता ही नहीं चलेगा आपको। 3 ऐसी वेबसाइट्स जो मैं खुद यूज एंड ट्रस्ट करता हूं और तीनों की तीनों एकदम फ्री है। नंबर 1 है freesound.org। यहाँ पर आपको 5 से 7 सेकंड वाले साउंड इफेक्ट्स मिलते हैं जो थोड़े लंबे होते हैं लेकिन बहुत कम जगह मिलते हैं। दूसरी है माई इंस्टेंट। सारे ट्रेंडिंग और फनी साउंड इफेक्ट्स यहाँ मिलेंगे आपको। और तीसरी वेबसाइट है YouTube ऑडियो लाइब्रेरी। म्यूजिक के लिए इसका कोई तोड़ नहीं है। इतने ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे और सारे बिना टेंशन के। और कॉपीराइट सेफ्टी के लिए किन किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए ताकि आपका चैनल रातों रात उड़ ना जाए, तो उसके ऊपर मैं डेडिकेटेड वीडियो लाने वाला हूं। तो वो देखने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि